गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं आशुतोष अपनी ऑनलाइन कक्षा में आप लोगों का स्वागत करता हूं। बच्चों, आज वर्ड फैमिली मतलब वही है LSRW, हमने सिर्फ नाम बदल दिया है। पार्ट 34 साउंड ऑफ EST दैट इज एस्ट। EST की साउंड आएगी एस्ट। तो चलिए आज जानते हैं राइमिंग वर्ड्स EST लगे हुए वर्ड फैमिली। सबसे पहला है आपका REST, इसको पढ़ेंगे रेस्ट। आप देखें एस्ट मतलब एक आर र पर ए की मात्रा लगी हुई है। रेस्ट मीन्स आराम, है ना, आराम करना। BEST ये है आपका बेस्ट मतलब सबसे अच्छा, गुड, बेटर, बेस्ट। TEST पढ़ेंगे इसको टेस्ट, है ना। टेस्ट मीन्स जांच, टेस्ट मीन्स परीक्षा। उसके बाद NEST इसको पढ़ेंगे नेस्ट। नेस्ट मीन्स घोंसला, चिड़िया बनाती है ना घोंसले। उसके बाद है CH का होता है च, तो EST चेस्ट। चेस्ट मीन्स छाती, हाँ, लड़कों की छाती। VEST वेस्ट। वेस्ट मीन्स बनियान। अपने शरीर में जो शर्ट के अंदर पहनते हैं गंजी, हाँ, उसको बोलते हैं बनियान। आगे है INTEREST इंटरेस्ट मीन्स पसंदीदा, पसंद या फिर दिलचस्पी, या फिर इसका ब्याज हो सकता है, सूद हो सकता है। जब हम कहीं से लोन लेते हैं तो हमें कुछ लोन तो चुकाना ही पड़ता है, जो मूलधन है वो तो चुकाना ही पड़ता है, और उसके साथ साथ कुछ इंटरेस्ट भी देना पड़ता है ना, तो वो हो गई इंटरेस्ट। ओके, FOREST इसको पढ़ेंगे फॉरेस्ट, ठीक है। फॉरेस्ट मीन्स जंगल, वन, हाँ, पेड़ ही पेड़ जहाँ पे हो वो इलाका। आगे है MANIFEST, इसको पढ़ेंगे मैनिफेस्ट। मैनिफेस्ट क्या देख रहे हैं, एस्ट सब में लगा हुआ है, तो मैनिफेस्ट मीन्स होता है प्रकट करना, ऐलान करना, घोषणा करना, क्योंकि इसी से बना है मैनिफेस्टो। मैनिफेस्टो मतलब घोषणा पत्र। अब आगे पढ़ेंगे हिस्ट्री में कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो। जब इलेक्शन आता है तो हर पार्टियां अपना मैनिफेस्टो जारी करती है, घोषणा पत्र जारी करती है ना, ऐलान करती है कि हम फला चीज़ को पूरा करेंगे, हमको वोट दीजिए, हमको जिताइए, है ना। तो वही हो गया मैनिफेस्टो। तो यहाँ है मैनिफेस्ट, ये है आपका वर्ब, क्रिया है ये। ओके, तो बच्चों ये था EST जिससे होता है एस्ट का साउंड आता है। तो एक बार और चलिए इसको रिपीट कर लेते हैं। रेस्ट, बेस्ट, टेस्ट, नेस्ट, चेस्ट, वेस्ट, इंटरेस्ट, फॉरेस्ट एंड मैनिफेस्ट। ओके, तो ठीक है बच्चों, मुझे लगता है आप समझ गए होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली कक्षा की अगली वीडियो में नए साउंड के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।